બરાબર. હવે તમે કીધું જો આ દેખાય ને આ પેલા આ દુકાન દેખાય ને દુકાન દેખાય છે એ ત્યાં જ છે અંદર ઉપર જ છે. હા બરાબર. भले खड़ी गाड़ी तो कभी भी आगे ले लेंगे. मॉर्निंग गाइस, अभी मैं महूडी में हूँ. मम्मी को आईब्रो बनवानी थी, मम्मी को लेके आया हूँ. फिर हम लोग मंदिर जाएंगे. अगर आप मंदिर देख पा रहे हैं मेरे पीछे, फिर हम लोग मंदिर जाएंगे. अभी तो ये प्लान है. आज चिकन भी बनाया पापा ने, तो मज़ा आ जाएगा आज तो. स्टे ट्यून्ड. આ કેટલા વાળાનું છે? 20 વાળો છે. દેખાડજો. हो गई ड्यूटी. चलो आप नीचे उतर. बहुत ऊंची सीढ़ी. धीरे धीरे चढ़ना, धीरे धीरे. चलते हैं मंदिर. हवा भी प्योर लगती है यहाँ पे तो. Moments later. बैठो आप बैठो. खोलिए खोलिए. वाह. A lot of boring math later. महूडी से आने के बाद मैं लाइब्रेरी आ गया था. फिर अभी बाहर आया हूँ लाइब्रेरी से. इट इज़ 8:30 नाउ. आपको आज का ब्लॉग कैसा लगा? यू कैन कमेंट डाउन बिलो. सब्सक्राइब टू द चैनल. See you in another vlog. Bye bye.